तमस रजस सतगुणवती माता प्रकृति प्रधान। जैसी जननी भावना वैसी ही संतान, वैसी ही संतान। जीवन दाता एक है समदर्शी भगवान। जैसी जिसकी पात्रता वैसा जीवन दान, वैसा जीवन दान। सत्यवती की साधना भीष्मव्रती का त्याग। जागे जिनके जतन से भरत वंश के भाग। धीर धुरंधर भीष्म का शिष्य धनुर्धर वीर। उदित हुआ फिर चंद्रमा अंधकार को चीर।